देखने में कैसे है? जैसे हम चले जाएगा क्या बोली तो क्या पैदल जाला वीडियो का जंगल में बना भाई ये ना आइए ना चलिए चोट लगी थी साबुन उतार दी थी मेरे को वीडियो नहीं बनाना मुझे टॉयलेट लगा उधर साइड जाओ ना उधर रुक जाएगा बहुत लंबा सुनो उधर से देखो वहाँ पे था एगो ढका हुआ है इधर साइड जहाँ पे गिरा हुआ है वहाँ पे और इधर बहुत ऊबर खावर बड़ी तेज है इधर ऐसा होता है ऐसा ना यहाँ पे चले जाए सीधे से चले ठीक है चले तो हम फ्रेश हो